अरे सुनीता बहन, कैसे आना हुआ? आप इतनी डरी हुई क्यों हैं, बताइए। अरे क्या बताऊं तोता बहन, बहुत बड़ी मुसीबत आ गई। हमारे जंगल में शिकारी आ गए हैं जो हम सबको मारना चाहते हैं। मैं बहुत डर गई हूँ। तो मैं आप सबको यही बताने आई थी। और हाँ फ्रेंड्स, अगर इसकी पूरी वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट में बता दीजिएगा। मैं इसकी वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर देंगे। बाय फ्रेंड्स। और हाँ, चैनल पे नए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बाय फ्रेंड्स।